अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, की हाल है? ठीक हो? मैं आज का ब्लॉग करना स्टार्ट चाहिए आए हैं उकाड़ा स्ट्रीट रेलवे स्टेशन के कोल नाल अब्दुल्ला बलोच नाल आयशा। देखो वेनस चौक है जी, बेंच रोड। देखो अब्दुल्ला बलोच के काम देखो जी, ऊपर चढ़िया है। देख देखना ऊपर आज ने डिगना ही आ देख रहा। इन्हों का काम देख लो, ऊपर चढ़े हैं। वेनस चौक है, रेलवे स्टेशन है सामने उकाड़ा रेलवे स्टेशन जी।